इस होली ये नो ऑयल हेल्दी चटपटा चाट नहीं बनाया तो क्या बनाया। तो आज हम बना रहे हैं इमली मटर चाट। सबसे पहले एक बोल में हम बॉयल मटर ले लेंगे। अब डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, टमाटर, बॉयल आलू, अदरक और हरी मिर्च। अब इसे मैश करते हुए मिक्स कर लेंगे। अब बारी है मसालों की। डालेंगे नमक, हल्दी, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और जीरा पाउडर। अब बनाएंगे चटनी जो इसे चटाकेदार फ्लेवर देगी। उसके लिए पुदीना, धनिया, हरी मिर्च, नमक और गुड़ को ग्राइंड कर लेंगे। अब इस चटनी को मटर में डाल देंगे। अब डालेंगे इसमें इमली का पानी और मिक्स करेंगे। एट लास्ट डालेंगे नींबू का रस और धनिया, इसे भी मिक्स कर लेंगे। तो तैयार है हमारी इमली मटर चाट। रेसिपी पसंद आई हो तो कमजी रसोई को सब्सक्राइब करना मत भूलना।